नमस्कार दोस्तों, मैं किशोर कुमार रावत आज अपनी नई कविता आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ। कविता का शीर्षक है माँ। मैं यह कविता दुनिया भर की सभी माँओं को समर्पित करना चाहता हूँ। संस्कृत में एक बहुत ही खूबसूरत श्लोक है जो कि स्कंद पुराण से लिया गया है। नास्ति मातृ समा छाया, नास्ति मातृ समा गति, नास्ति मातृ समम त्राणम, नास्ति मातृ समा प्रपा। अर्थात माता के समान कोई छाया नहीं, कोई सुरक्षा नहीं, माता के समान इस दुनिया में कोई जीवन दाता नहीं। साथियों, लॉकडाउन का समय चला हुआ है और हम सब घर पर रहकर माँ भारती की रक्षा हेतु कोरोना से लड़ने में अपना योगदान दे रहे हैं। आप अगर माँ बाप के पास हैं तो उनका बहुत ख्याल रखें और अगर आप उनसे दूर हैं तो जरूर उनको याद करें। कविता की पंक्तियां सभी माँओं को मैं समर्पित करता हूँ। तू निर्मल है, समल है, विस्तार है तुझमें अनंत गगन का। ममता तेरी गहरी सिंधु से, कोटि कोटि बंधन देव जन का। हृदय विशाल है तेरा इतना, समा जाता इसमें ब्रह्मांड है। करता हूँ स्तुति गान में तेरा, माँ तू साक्षात देवी की पहचान है। मैंने देखी है तेरी शीतलता, देखी है तेरी सिहरन। ममता का तू सागर है, शीश तुझे करता है नमन। माँ क्या तू धार है नदिया की, जो कभी रुकती नहीं, थकती नहीं, सोती नहीं। या तू बदली है अंबर की, जो छांव देती है तपती दोपहरी में। बरस जाती है फिर धरा पर नव जीवन के सृजन को। आशीर्वाद तू इतना क्यों देती है, अपनी उम्र भी मुझे दे देती है। कैसे ऋण चुकाऊंगा तेरा, इतना आशीष लेकर माँ। नजर ना लग जाए बुरी किसी की मुझ पर, काला टीका तू मस्तक पर लगा जाती थी। छोटा सा ताप जो आ जाए मुझे, लाख मन्नतें तू मांग आती थी। छोटी सी मेरी पीड़ा पर आंख तेरी नहीं लग पाती थी। माथे पर लगा विभूति, नजर मेरी उतार जाती थी। बाबा के डांटने पर ढाल तू मेरी बन जाती। सपनों को मेरे सहला कर अपनी ममता का रस बरसाती। आंचल में तेरे आज मैं छिप जाना चाहता हूँ। लोरी सुनकर फिर तेरी मीठे सपनों में खो जाना चाहता हूँ। जग कर रात रात भर सुबह सबसे पहले उठ जाती। दिन भर के काम में तू फिर मगन हो जाती। माँ क्या तू हाड़ मांस की बनी है, या लौह से बना है बदन तेरा। कैसे रात को जग जग के दिन भर इतना काम कर पाती। माँ क्या तेरे अपने भी सपने हैं, या मेरे सपनों में अपने सपने जी जाती। बांध कर गठरी अपने अरमानों की, मंद मंद मुस्कुरा काम करती जाती। मेरा जन्म दिवस तुझे लगता क्यों त्योहार है, सबसे पहले जक्कर भोर में करती ढेर तैयारी है। फूल दुबा इकट्ठी करके नवग्रह पूजन की बारी है। मीठे मीठे पकवान बनाकर जाती तू बलिहारी है। आती जब होली दिवाली, घर तू खूब सजाती थी। मिट्टी के तू दिए बनाकर दीप खुशी के जलाती थी। रंगों से तू बनाती थी रंगोली, सपनों के उधेड़ बून में डूबकर। फुलझड़ी अनार पटाखे देख चलाते हमें, जाती तू मनुहारी थी। मैंने देखा है तेरी आंखों को, घंटों निहारते उस रास्ते को, जिस पर मैं आता था दिवाली पर अपने गाँवों को। उड़ेल देती थी तू सारी ममता मुझ पर, जैसे कहती थी वापिस ना जा तू शहर। जो कभी तू कह ना पाई, दुआ करती थी मेरी तरक्की की। मैंने देखी थी एक छोटी सी चमक तेरी आंखों में, जब बाबा ने सोने की एक चूड़ी डाली थी तेरी कलाई में। तुड़वा दी थी तूने फिर वो चूड़ी गुड़िया की पढ़ाई में। खुशी का तेरा ठिकाना न था, बात ब्याह की मेरी जो चल आई थी। पाल लिए थे तूने लाख सपने, अपनी आंखों में खुशियों की आहट जो पाई थी। नाची थी तू रात भर शादी में, जैसे सारी खुशियां घर आई थी। झूम झूम गीत गा शादी के, बधाइयां तूने लाख पाई थी। याद है कितना रोई थी तू जब मैं चला गया था शहर, नौकरी करने परिवार को लेकर। चुपचाप बैठ गई थी घर की दहली पर, खाना तूने उस रात खाया न था। पानी के बुलबुले से टूट गए सपने तेरे, जो रंग भर भर कर तूने सजाए थे। खेत खलियान पशु पक्षी अब लग रहे सब पराए थे। रात कट गई आंख आंख में,
नींद एक पल ना आई थी, सोच कर मेरे उज्जवल भविष्य की बड़ी मुश्किल से खुद को समझा पाई थी। सूना सूना सा हो गया घर तेरा, परिवार के साथ जो मैं शहर चला गया, बची हुई आस भी टूट गई, शहर से जो मैं विलायत चला गया। बेटा जब हमेशा के लिए विलायत चला जाता है तो माँ के हृदय में क्या पीड़ा होती है, आगे के छंदों में माँ की जुबानी पेश है। मिलती नहीं है अब फुर्सत तुझको अपनी बूढ़ी माँ से मिलने को, पत्थर सी हो गई आंखें अब रास्ता तेरा निहार निहार कर। अब चला नहीं जाता आंखों में मोतिया हो आया है, थक जाती हूँ ढूंढते ढूंढते एक लाठी, मन आज फिर से भर आया है। भूल जाती हूँ चश्मा रखकर आवाज तुझे अनायास लगाती हूँ, लगता है मुझे तू वापिस आ रहा है गाँव, बार बार घर की दहली पर चली जाती हूँ। अब इंतजार है मुझे तेरे घर आने का, आंखों की ज्योति बुझ जाने से पहले, पोता पोती क्यों देख लेती सांसों के उखड़ जाने से पहले। फिर बेटा जब विलायत से वापिस आता है तो क्या देखता है। छंद अच्छा लगे तो दाद जरूर देना। आज नदिया की वो धार रुक गई, अंबर की वो बदली छुप गई, शीतल नील हो गए हाथ तेरे जो कभी थकते नहीं थे आशीष देते देते। मूक पत्थर सी बन गई हो तुम, ममता का रस क्यों बरसाती नहीं, जन्म जन्म का ऋण चढ़ाकर कहाँ चली गई कुछ बतलाती नहीं। अर्थी को तेरे कंधा देकर माँ मेरा कंधा झुका जाता है, कैसे चुका पाऊंगा ऋण तेरा मुझे अब यह समझ नहीं आता है। अर्थी के आंचल में आज मैं छिप जाना चाहता हूँ, लोरी सुनकर फिर तेरी सपनों संग सुहा हो जाना चाहता हूँ। धन्यवाद। जय माता, जय हिंद। आपको मेरी यह कविता कैसी लगी जरूर बताएं। कविता की किन्हीं पंक्तियों से अगर आप अपने जीवन को जोड़ पाए हों तो मैं समझूंगा कि मेरी कोशिश सफल हुई। कविता लिखने और पाठन करने के पारिश्रमिक के तौर पर कृपया लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। नमस्कार।